ओ देखो कितना प्यारा लग रहा है ये अपना डॉग टॉमी। देखो देखो गुस्सा हो गया अब। अरे भाई इसको शांत कर दे यार। देखो कैसे शांत हो रहा है देखो। और देखो हमारा प्यारा डॉगू। ओ भाई ओ भाई ओ भाई क्या ही दौड़ रहा है। अरे इसको थोड़ा सा दौड़ा। थोड़ा सा सामने लेके थोड़ा सा सामने लेके बस बस बस। इसका नाम है बॉर्डर कॉली। टॉमी। पूरा नेम इसका टॉमी लरी। भाई बहुत क्यूट है भाई। तुम लोग सामने से देखा ना तो बहुत अच्छा लगेगा तुम लोगों को। ये बहुत प्यारा डॉगी है। टॉमी टॉमी हेलो बोल दो हेलो बोल दो। हैंडशेक हैंडशेक। देखो हैंडशेक कर लेगा। ओ भाई देखो। अरे भाई तू ना इसका जो वो वाला जलवा दिखा दे। इसका जो दौड़ने वाला जलवा दिखा दे एक बार। टॉमी दौड़ेगा। चलो कितना कितना तेजी से कितना फुर्तीला। देखो भाई कितना फुर्तीला। देखो मतलब कितना फुर्तीला डॉग है देखो। ये बहुत तेजी से दौड़ता है भाई। इस टाइम इसका है इसको तू खिलाया इसको। इसका और एक खास बात है देखो ना। इसके जब इसे फटाक से इसका सिर के ऊपर लग जाता है। अरे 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 तू इसको यहाँ पे क्यों लाया रहा है यार। मुझे डर लगता है सीरियसली। हो देखो वहाँ पे चढ़ गया अब। सिट टॉमी सिट। देखो बैठ गया। ये बहुत प्यारा है भाई। इसको सब लोग हमारे वो वाला जो घर देख रहे हो ना दोस्त का घर है वो भी इसको बहुत पसंद करता है। हमारा पूरा प्यारा डॉग है ये। अरे टॉमी एक बार हैंडशेक हो जाए। हैंडशेक टॉमी हैंडशेक। एक बार हैंडशेक हो जाए। टॉमी हैंडशेक। लगता है अभी इसका मूड नहीं है। टॉमी हैंडशेक हैंडशेक। भाई कुछ ढूंढ रहा है। रुक यार। अरे चलो मैं यहाँ पे आ गया। या फिर बैठ। टॉमी हैंडशेक। वो तेरे गोद में जाना चाह रहा है। तेरे गोद में आएगा वो। हेलो गाइस मैं हूँ टॉमी। इस टाइम मैं मेरे ट्रेनर का मुंह तोड़ रहा हूँ। अरे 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 ला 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 ला। इतना पास भी मतलब भाई मुझे डर लगता है थोड़ा सा। और इसका और एक ये है टॉमी का अंगूर। ये पूरा टॉमी का एरिया है। ये गाइस तो पूरा देख रहा हो ना ये पूरा टॉमी का एरिया है। और देखो इसका वो दुपट्टा मतलब वो चेन जिससे ये बंधा रहता है। ये तो कई बार भी भाग सकता है। ये बहुत बदमाश है। नहीं तो बहुत अच्छा भी है। इसको जब प्यार से समझाओ ना तो सब कुछ समझ जाता है। और देखो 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 कैसा कर रहा है देखो। बहुत क्यूट है भाई ये। और देखो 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 चला गया वहाँ पे बांधने रे। उसका नाम रिजू है। वह बांधने चला गया। और देखो कितना प्यारा है देख रहा। देखो कैसे पैर पकड़ रहा है कैसे देखो। ये इतना क्यूट है भाई। ओ